थोड़ी देर हमने और चलाना है, 5 सेकंड। तो ये रेडी है केक हमने हमारे। एक कोको पाउडर का बनाया और एक सादा। और हमने एक बैटर से 2 बनाए हैं। आप एक बनाना चाहें तो एक बनाएं, वरना आप 2। तो हम अब आपको कोको पाउडर में कुछ नहीं करना, बस आपने उसमें कोको पाउडर ऐड कर देना है, बाकी सारा बैटर वही रहेगा। तो अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। So, मग केक इज रेडी। देख सकते हैं आप कितने इसके ऊपर हमने शुगर डाल के डेकोरेशन की है इस तरीके से। ये देखें, इस चीनी के अंदर पाउडर शुगर बनाई है, तो स्टेज अब इसके ऊपर हम चॉकलेट डाल लें, चॉकलेट सिरप इसके ऊपर हम गार्निशिंग के तौर पे कर सकते हैं।